रेन वाटर लगाने के लिए सबसे पहले छत में पानी डालेंगे। पानी का बहाव जिस तरफ रहेगा उधर पानी एकत्रित होकर उसी पानी इकट्ठा होगा, उसी तरफ छत का ढाल होगा। तो छत के चारों तरफ 4 इंच का जुड़ाई हुआ है। तो 4 इंच की ईंटा की जुड़ाई को खुदाई करना है। पाइप के हिसाब से 5 इंच चौड़ाई खुदाई करना है। लेंटर के बराबर पूरी ईंटे को खुदाई करना है। ईंटे के पूरी तरह खुदाई हो जाने के बाद आधा इंच लेंटर को भी छीलना है। ऐसा नहीं करेंगे तो पाइप ऊंचा हो जाएगा, क्योंकि बेंड के चारों तरफ आधा इंच का गोलाई बना होता है, जिससे पाइप ऊपर हो जाएगा और पानी सही तरीके से बह नहीं पाएगा। लेंटर को 4 इंच की जुड़ाई हुई है, उससे थोड़ा 1 इंच आगे छीलना है, जिससे ढाल बनाने में आसानी होगी और पानी पूरी तरह छत से बाहर चला जाएगा। आधा इंच लेंटर को पूरा छीलने के बाद अच्छे से सफाई कर देना गिट्टी को, जिससे पाइप के बीच में ना फंसे और पाइप ऊंचा ना हो, बराबर लेंटर में बैठ जाए। ये लुब्रिकेट है। सॉकेट रबड़ और पाइप को फिसलाने में काम आता है। इसे लगाने से पाइप सॉकेट पर आसानी से बैठ जाता है। इसके बाद सॉकेट को बेंड में लगा देना है। फिर बेंड को ऊपर में खोदे हुए हैं, उसमें फिट करके देखना है अच्छी तरह बैठता नहीं बैठेगा तो इसको और चौड़ा करेंगे। इस बेंड को लगाने के बाद उसके सामने के पाइप का नाप लेना है। पाइप के सामने तरफ को अच्छे से फाइल मान लेना है, जिससे रबड़ वाशर में पाइप आसानी से फिसल कर अंदर चला जाए। बेंड में लुब्रिकेट लगाकर फाइल मारे हुए टुकड़े पाइप को पुश कर देना है। रेन वाटर पाइप को दीवार पर सीधा रख के गोली और टेप से नाप लेना है, जिससे पाइप सीधा दिखे और देखने वाले को भी बहुत अच्छा लगे। फिर सबसे पहले नीचे वाले क्लेम को पहले ठोकना है। ये दीवार का कोना है, इसलिए एक साइड
क्लेम मारते नहीं बनेगा, इसलिए पहले क्लेम को ठोक लेते हैं। क्लेम को पाइप में फंसा लेना है और दूसरे साइड को कील से ठोक देना है, जिससे पाइप लेना और मजबूत हो जाए। ये 8 फीट का टुकड़ा पाइप है, इसमें 3 क्लैंप लगेंगे और ये ज़मीन से 6 इंच ऊंचा रहेगा। 2 इंच टाइल्स लगने के बाद भी 4 इंच ऊंचा रहेगा। क्लेम को सीधा कर देना है। फिर क्लेम को दूसरा मारना है, बीच वाले सेंटर क्लेम को पहले इस साइड ठोक देना है, उसके बाद दूसरे साइड को भी ठोक देना है। फिर सबसे ऊपर तीसरा क्लेम को ठोक देना है, एक साइड पहले, उसके बाद दूसरे साइड को भी कील से ठोक देना है। ऊपर का कार्य करते हुए घोड़ी का उपयोग करना है। कार्य बहुत ऊंचाई तीसरे मंजिल पर चल रहा है, इसलिए 4 फीट का जुड़ाई हुआ दीवार पर खड़े होते हुए सावधानी बरतना जरूरी है। इसके बाद सीमेंट मसाला को अच्छी तरह मिलाकर गीला कर लेना है। पॉइंट डाल दे इतना जो 4 इंची दीवार के दोनों तरफ पानी डाल देना है, जिससे सीमेंट अच्छी पकड़ ले। गीला हुए मसाले को पाइप के दोनों साइड अच्छी तरह डालना है, जिससे पाइप और लेंटर के बीच में अंदर की तरफ चला जाए। और पाइप को धीरे धीरे ठोक भी देना है, जिससे मसाला और अंदर की तरफ हो जाए और पानी लीकेज ना हो। तेरा सूखा मसाला मार दे चलेगा। पाइप के सामने तरफ भी सीमेंट अच्छी तरह लगा देना चाहिए, जिससे पानी नीचे से ना निकल जाए। जो दीवार 4 इंच तोड़े हैं उसको मसाले से अच्छी तरह सब छबाई कर देना है। वो डाल दे मसाला घुटके और कैंचे की सहायता से। यह रेनोवेटर का डिजाइन है, जिसमें सभी बेंड, सॉकेट, क्लैंप, शू और जमीन से ऊंचा 6 इंच का दर्शाया गया है।